आज हम सीखेंगे पक्षियों की बोलियां। कौवे की बोली है काव काव काव। कबूतर की बोली है गुटरगु गुटरगु गुटरगु। मोर की बोली है पीहू पीहू पीहू। मिट्टू की बोली होती है टे टे टे। चिड़िया की बोली होती है ची ची ची। उल्लू की बोली होती है ऊ ऊ ऊ। कोयल की बोली होती है कू